क्या तकलीफ है आपका? फ्रोजन शोल्डर का है। हाथ उठाइए, साइड से उठाइए, इस तरह से। इसके ऊपर नहीं जा रहा है, ठीक है। दोनों हाथ एक साथ उठाइए और सीधा सीधा उठाइए, सीधा जितना उठा सकते हैं। जाने दीजिए, एक हाथ जितना जा रहा है इतना, ओके। इतना एंगल जा रहा है, ओके। हाथ नीचे रखिए, कमर के पीछे पीछे घूम जाइए, फेस उस तरफ करिए। चलिए, कमर के पीछे दिखाइए कितना जा रहा है हाथ, ओके। ये यहाँ तक जा रहा है, ये यहीं तक जा रहा है। ये कितने महीने से था आपको? 6 महीना हो गया। 6 महीना हो गया। कोई डायबिटीज़ या कुछ? डायबिटीज बॉर्डर पे है। बॉर्डर पे है। और ये सडनली हुआ या कोई एक्सीडेंट या समथिंग कुछ हुआ? ऐसे गिर गए थे। आप नीचे गिर गए थे, ओके। एंड उसके बाद ये सीधा हाथ ऊपर उठना थोड़ा सा। अच्छा, पेन कितने दिन रहा जब आप गिरे थे नीचे? 8-10 दिन तक। 8-10 दिन तक था, ओके। दोनों हाथ उठाइए, चलिए क्रॉस हो जाइए। पूरा उठाइए, जितना उठा सकते हैं हाथ को, परफेक्ट। उठाइए जितना हाथ और ऊपर उठाइए, इसको और ऊपर उठाइए। दोनों जो हाथ जितना ऊपर जा रहे हैं दोनों हाथ, फिर से एक बार। दोनों ऊपर लीजिए जितना ले सकते हैं, छोड़ दीजिए। उठाइए, हाँ साइड से उठाइए, उठाइए जितना उठा सकते हैं, उठाइए। बहुत अच्छा, और उठाइए, बहुत अच्छा, ठीक है।